एक छोटा सा पक्षी पेड़ पर रहता था। एक दिन तेज आंधी आई और वो घायल होकर जमीन पर गिर गया। एक गरीब इंसान वहां से गुजर रहा था। उसने पक्षी को उठाया और पानी पिलाया। कुछ दिनों में पक्षी ठीक हो गया और उड़ गया। एक दिन वही इंसान जंगल में रास्ता भटक गया। वो बहुत डर गया और मदद के लिए इधर उधर देखने लगा। तभी वही पक्षी आया और जोर जोर से चहचहाने लगा। पक्षी आगे आगे उड़ता गया और इंसान को रास्ता दिखाता गया। आखिर इंसान सुरक्षित जंगल से बाहर आ गया। उस दिन इंसान समझ गया, अच्छाई कभी बेकार नहीं जाती।